Hello students, let's see the question. Which of the following pairs is correctly matched? Hinge joint between vertebrae, gliding joint between zygapophyses of the successive vertebra, cartilaginous joint, skull bones, and fibrous joint between phalanges. तो पहला दिया है बिटवीन द वर्टेब्रा हिंज जॉइंट. तो बिटवीन वर्टेब्रा हिंज जॉइंट नहीं होता, बिटवीन वर्टेब्रा होता है कार्टिलेजिनस जॉइंट, क्योंकि बहुत थोड़ा सा ही मूवमेंट होता है ना, तो वो सेमी मूवेबल होता है. सो हिंज नहीं होता, गलत. ग्लाइडिंग जॉइंट. अब ग्लाइडिंग जॉइंट ज़ाइगोपोफाइसिस क्या होती हैं ये देख लेते हैं. तो ज़ाइगोपोफाइसिस, ये जो वर्टेब्रल है ना कॉलम, यहाँ पे ये जो स्ट्रेट होती हैं फैसेट्स, ये फैसेट जॉइंट्स हैं. तो ज़ाइगोपोफाइसी, प्री ज़ाइगोपोफाइसिस इन पहले वाले वर्टेब्रा का, और जो बाद वाला हुआ वो होगा पोस्ट ज़ाइगोपोफाइसिस. तो वो सक्सेसिव वर्टेब्रा के बीच का जो जॉइंट है दैट इज द ग्लाइडिंग जॉइंट. ओके, so don't get confused between invertebral joint and the gliding joint, I mean the zygapophyseal joint, because that is different. जो invertebral joint है ना, that is the cartilaginous joint. Okay, and this one is zygapophyseal joint, यानी कि gliding joint. So they just glide over one each other. So B is right. सी है कार्टिलेज. तो स्कल बोन्स में कार्टिलेजस जॉइंट नहीं होते बच्चे, फाइब्रस जॉइंट होते हैं, बिल्कुल मूव नहीं कर पाते स्कल के बोन. एंड फाइब्रस जॉइंट में पैलेंजेस. तो पैलेंजेस में तो भाई सिनोवियल जॉइंट है ना. कौन सा सिनोवियल जॉइंट है? हिंज जॉइंट, हिंज. So what is the right answer? Option number B. Best of luck.